भाई मानना पड़ेगा, मुरुम की रोड हो या सीसी रोड, टाइम तो लगता है। पहले हमें अर्थवर्क का काम करके एक प्रोफाइल मेंटेन करना है, जो कि हम जेसी मशीन से जल्दी कर लेते हैं। फिर हमें सेलेक्टेड मुरुम ट्रांसपोर्ट करना है, लेवलिंग और ड्रेसिंग हमें लेबर से ही कराना है, ताकि हमारा मुरुम वेस्टेज ना हो और प्रोफाइल मेंटेन रहे। इसके बाद हमें रोलिंग वाइब्रो रोलर से कराना है, और इसके बाद हम 10 सेंटीमीटर जीएसबी क्रशर मटेरियल मंगवा कर रोड के सेंटर में शोल्डर छोड़ के स्प्रेड कर देना है। फिर हमें इसे दोबारा रोलिंग फिर से कर देना है। इसके बाद आप देखेंगे कि आपकी मुरुम की रोड तैयार होगी।